हाय गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग एंड वेलकम टू माय चैनल। तो हम लोग फिर से आ गए हमारे फेवरेट स्पॉट पे जहाँ पे हम यूजुअली आते हैं। लास्ट वीडियो के बाद मैं 3-4 बार आके गया पर मुझे कोई अच्छे शॉट्स नहीं मिले और मैं व्लॉग नहीं बना पाया क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा थी। तो मैं आज आया हूँ फिर से वही स्पॉट पे और अभी मैं आपको एक स्पेशल एयरक्राफ्ट दिखाने वाला हूँ। एयरक्राफ्ट स्पेशल नहीं है, बोइंग 737 ही है, पर अकासा एयर का है जिसको आज 4 साल कंप्लीट हो गए। यंगेस्ट एयरलाइन, इंडियाज़ यंगेस्ट एंड फास्टेस्ट ग्रोइंग एयरलाइन। और मैंने लास्ट टाइम वीडियो अपलोड किया था, बहुत लोगों ने मुझे सजेशन दिया कि मैंने थोड़ी गलतियां की थी, तो मैंने वो गलतियां सुधारी आज के वीडियो में। तो प्लीज़ ये वीडियो को पूरा देखना, कमेंट करना, शेयर करना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मुझे 1K सब्सक्राइबर जल्द से जल्द पूरे करना है। और मैं अपना इंस्टाग्राम का लिंक भी डाल दूंगा, तो मैं इंस्टाग्राम पे रेगुलरली हर वीक रील्स अपलोड करता हूँ, तो आप वहाँ पर भी मुझे फॉलो कर सकते हो। और अभी हम अकासा का 737 लैंडिंग देखेंगे। तो गाइस, अकासा 737 ईयर।
गाइस आपने यहाँ के वीडियो है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, इंस्टा पर कमेंट कर देना और प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मुझे जल्द से जल्द वहीं पे सब्सक्राइबर्स पूरे करना और मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर देना। और आज ये वीडियो में सरप्राइज़ है, हम लोग सिर्फ एक एमिरेट्स सोच के गए थे और इस वीडियो में हमने एमिरेट्स को 3 बार देखा, 2 बार लैंडिंग, 1 बार टेक ऑफ। तो आप क्लिप्स देख लेना सारे और आपका सबसे फेवरेट शॉट कौन सा था वो भी कमेंट कर देना। तो टिल देन नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। टिल देन थैंक यू फॉर वॉचिंग, टेक केयर, हैव अ नाइस डे, बाय।